नमस्कार दोस्तों, मैं आपके सामने एक छोटी सी कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ इस कविता का शिर्षक है चांद का कुर्दा ये कविता स्री रामधारी शिंग्दिनकर जी के द्वारा लिखी गई है कविता कुछ इस प्रकार है, सुनिएगा जरूर और उसका आनन्द लीजिएगा हट कर बेठा चांद एक दिन माता से ये बोला सिल्वा दो मा मुझे उनका मोटा एक जिंगोला सिल्वा दो मा मुझे उनका मोटा एक जिंगोला मोटा एक जिंगोला सन्सन चलती हवा रात भर जाड में मरता हूं ठिटू ठिटू कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूं आसमान का सफर और ये मौसम है जाडे का ना हो अगर तो ला दो मुझे को कुर्ता ही भाडे का कुर्ता ही भाडे का पच्चे की सुन बात कहा माता ने अरे सलो ने कुषल करे भगबान लगे मत तुझको जादू टोने कुषल करे भगबान लगे मत तुझको जादू टोने जाडे की तो बात ठीक है पर मैं तो डरती हूँ एक नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ कभी एक अंगुल भर चोड़ा कभी एक फुट मोटा बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा गटता बड़ता रोज किसी दिन एसा भी करता है नहीं किसी की भी आंखो को दिखलाई पड़ता है अब तु ही ये बता नाप तेरा किस रोज लिवाए सीदे एक जिंगोला जोहर रोज बदन में आए सीदे एक जिंगोला जोहर रोज बदन में आए रोज बदन में आए आशा करता हूँ ये कविता आपको बहुत पसंद आई होगी दोस्तों सब्सक्राइब करने ना भूलिएगा इस कविता को लाइक कर दीजेगा और कमेंट कर दीजेगा और तो और आगे जरूर पहुँचाएगा धन्यवार ये कर दो बहुत आए झाल